सो हेलो गाइज, क्या आप भी अपना इंस्टाग्राम के यहाँ पर स्टोरी को आप देखने के लिए बार बार जा रहे हो और गाइज आपका स्टोरी पर जो भी आपने यहाँ पर सॉन्ग या तो गाइज ऑडियो लगाया हुआ था तो गाइज वो आपको यहाँ पर सुनाई नहीं दे रहा है। जैसे कि इंस्टाग्राम स्टोरी पर जैसे कि ऑडियो सुनाई नहीं दे रहा है तो गाइज आप कैसे इस प्रॉब्लम को फिक्स आउट कर सकते हो। यहाँ जैसे कि यहाँ पर आपने कोई भी फोटो या तो गाइज कोई भी रील्स यहाँ पर आपने स्टोरी पर लगाया हुआ था और गाइज उसका अब यहाँ पर ऑडियो म्यूट हो चुका है, तो गाइज उसको आप कैसे फिक्स आउट कर सकते हो आज का इस वीडियो बताऊंगा। तो ये काफी बढ़िया वीडियो होने वाला है और गाइज हाँ, इस वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पर प्लीज सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर देना। तो गाइस चलो मेरा टाइम वेस्ट करते हो, वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। तो गाइस आपको सबसे पहले क्या करना है, बैकग्राउंड में जितने भी एप्लीकेशन है सारे एप्लीकेशन को कुछ तरह क्लोज ऑल करना है। और गाइस कुछ ना करने के बाद आपको क्या करना है, अपना फोन का यहाँ पर सेटिंग पर जाना होगा। जैसे कि यहाँ पर मैं अपना फोन का सेटिंग पर चले जाता हूँ। सेटिंग पर जाने के बाद यहाँ पर आपका फोन का सेटिंग कुछ तरह ओपन हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको क्या करना होगा, सबसे पहले जैसे कि यहाँ पर आपको थोड़ा नीचे जाना है। जैसे कि यहाँ पर मैं सबसे ऊपर से आ जाता हूँ। तो गाइस थोड़ा नीचे जाने के बाद यहाँ पर आपको मिलेगा ऐप्स का सेटिंग, मैनेज ऐप लिस्ट कोई भी हो सकता है, अपना डिवाइस के हिसाब से होता है। जैसे कि यहाँ पर हमारा ऐप्स है। तो गाइस आपको यहाँ पर ये कोई भी ऐप्स का इधर उधर कोई भी यहाँ पर सेटिंग नहीं मिलता है। तो गाइस आपको क्या करना है, सबसे ऊपर सर्च बार मिल रहा है, इसके ऊपर क्लिक करना है और गाइस यहाँ पर आपको ऐप्स कुछ तरह सर्च कर देना है। तो गाइस यहाँ पर आपको ऐप्स का सेटिंग मिल जाएगा, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो। जैसे कि यहाँ पर मैं ऐप्स के ऊपर ही क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद आपके फोन पर जितने भी एप्लीकेशन है, यहाँ पर आपको सारा एप्लीकेशन जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ तरह आ जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको थोड़ा नीचे जाना है, स्क्रॉल आप कर धीरे धीरे जाना है। तो यहाँ पर आपको मिलेगा इंस्टाग्राम, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे को मिल चुका है। और गाइस यहाँ पर आपको कहीं पर भी इंस्टाग्राम नहीं मिल रहा है, आप बार बार यहाँ पर छानबीन कर रहे हो फिर भी गाइस इंस्टाग्राम नहीं मिल रहा है, तो गाइस आप ऊपर यहाँ पर सर्च कर सकते हो। यहाँ पर कुछ इस तरह आप इंस्टाग्राम सर्च कर देना, तो गाइस यहाँ पर इंस्टाग्राम आ जाएगा। आपको इंस्टाग्राम के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ा नीचे जाना है। जाने के बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगा स्टोरेज, जैसे कि स्टोरेज इंटरनल स्टोरेज कोई भी हो सकता है। तो गाइस आपको उसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर मेरा स्टोरेज है, मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ सेटिंग ओपन हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको क्या करना है, क्लियर कैचेस क्लियर ओल्ड डाटा मिलेगा। तो गाइस यहाँ पर आपको गलती से भी क्लियर ओल्ड डाटा नहीं करना है, यहाँ पर आपको ओनली क्लियर कैचेस करना है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर मैंने क्लियर कैचेस कर दिया हूँ। कुछ इतना करने के बाद यहाँ से बैक आना है और गाइस अपना फोन का बैकग्राउंड में जितने भी एप्लीकेशन है सारे एप्लीकेशन को क्लोज और जैसे क्लोज कर देना है, मिनिमाइज कर देना है। और गाइस यहाँ पर आपको क्या करना है, थर्ड स्टेप जैसे कि अपना फोन का सेटिंग पर जाना है। जाने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना होगा, जैसे कि यहाँ पर आपको सर्च करना है मोबाइल नेटवर्क। जैसे कि यहाँ पर मैं मोबाइल नेटवर्क सर्च कर देता हूँ। तो गाइस यहाँ पर आपको मोबाइल नेटवर्क सर्च कर देना है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो मोबाइल नेटवर्क आ चुका है, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा नीचे जाना, मोबाइल नेटवर्क मिल जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। और गाइस जैसे कि काफी सारे भाई लोग का नेटवर्क के कारण भी ये प्रॉब्लम आता है, तो गाइस आप ये सेटिंग भी जरूर करना। तो गाइस डाटा रोमिंग ऑन होना चाहिए, नेटवर्क मोड। तो गाइस वहाँ पर जो भी 5G चलता है तो गाइस 5G को सेलेक्ट करना। और गाइस या तो वहाँ पर 4G चलता है तो गाइस इसको आप सेलेक्ट कर सकते हो, 3G 2G सेकंड में जो भी है। और गाइस एक्सिस पॉइंट नेम इसको छोड़ देना। और गाइस नेटवर्क ऑपरेटर तो गाइस इसको ऑन कर देना, ऑफ है तो। और गाइस आपका नेटवर्क प्रॉब्लम है तो गाइस ये ठीक हो जाएगा। और गाइस यहाँ पर एक सेटिंग करना है, नेटवर्क प्रॉब्लम आ रहा है तो जैसे कि अपना फ्लाइट मोड को एक बार ऑन करना है। ऑन करने के बाद फिर से गाइस अपना फ्लाइट मोड को यहाँ पर ऑफ करना है। और गाइस ध्यान रहे यहाँ पर आपका जो भी इंटरनेट वाईफाई या तो गाइस मोबाइल डाटा यूज करे तो गाइस वो अच्छे से कनेक्ट होना चाहिए। यहाँ पर आपको अच्छे से देखना है जो भी इंटरनेट कनेक्शन है। कुछ इतना करने के बाद आपको लास्ट में क्या करना है, प्ले स्टोर में जाना है। और गाइस जैसे कि यहाँ पर हो सकता है इंस्टाग्राम पर कभी कभार यहाँ पर अपडेट आता रहता है। जैसे कि यहाँ पर मैं इंस्टाग्राम सर्च कर देना, आपको भी प्ले स्टोर पर जाकर इंस्टाग्राम सर्च करना है। और गाइस यहाँ पर इंस्टाग्राम पर कुछ अपडेट आया हुआ है तो गाइस आप सबसे पहले अपना इंस्टाग्राम को अपडेट कर देना है। कुछ इतना करने के बाद आप जैसे यहाँ पर बैकग्राउंड में जितने भी एप्लीकेशन है सारे को क्लोज करना है। और गाइस को लास्ट में क्या करना है, जो भी साइट का पावर बटन होता है उसको क्लिक करके रखना है थोड़ा देर। तो गाइस यहाँ पर आपको रीस्टार्ट का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। तो गाइस आपका फोन एक बार स्विच ऑफ होगा, उसके बाद ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा। उसके बाद आप अपने इंस्टाग्राम पर जाके कोई भी स्टोरी का यहाँ पर आप साउंड सुनना चाहते हो तो गाइस आपको वहाँ पर सुनाई देगा। जैसे कि तो गाइस आप कुछ इस तरह इस प्रॉब्लम को फिक्स आउट कर सकते हो।